सो गाइज आज का वीडियो का शुरुआत देख सकते हो सिंगापुर के T1 से हो रहा है। हम लोग लैंड किए थे T2 में और T2 से T1 आए हैं बाय स्काई ट्रेन। वो भी बहुत अमेजिंग जर्नी रहता है, बस 2 मिनट का जर्नी रहता है बट मज़ेदार वाला जर्नी रहता है। तो हम लोग अभी T1 में आ गए हैं जो कि यहीं पे जेवेल है जो कि वाटरफॉल वगैरह दिखता है। तो हम लोग आ गए उसी के लिए और एयरपोर्ट में हम लोग फ्रेश वगैरह हो गए थे, जैसे कि आप लोगों ने मेरा इससे पहले वाला ब्लॉग देखा होगा। और देख सकते हो भाई साहब एयरपोर्ट, दिस इज़ वेरी ब्यूटीफुल। और ये जो सामने आप लोग देख रहे हो ना जेवेल वाटरफॉल, जो कि इसका शो का टाइमिंग में मैं वो भी आप लोगों को बताऊंगी। बट बहुत लोग होता है ना ये देखने के लिए आते हैं, भले फ्लाइट हो या ना हो लेकिन ये देखने के लिए आते हैं। और हम लोग भी इसे देखने के लिए काफ़ी टाइम से हम लोग वेट किए कि सुबह हम लोग 5 साढ़े 5 बजे लैंड हो गए थे। और वैसे मैं इसके टाइमिंग की मैं बात करूँ ना तो मंडे टू फ्राइडे रहता है, 11 बजे खुलता है, सुबह के 11 बजे से रात के 10 बजे तक। और फ्राइडे टू संडे सुबह के 10 बजे से रात के 10 बजे तक। और हम लोग पहुंचे थे वेडनेसडे को, तो हम लोग को 11 बजे ये देखने को मिला। काफ़ी मज़ा आया, काफ़ी मतलब इतना अच्छा व्यू लग रहा है, चाहे इधर से देखो चाहे उधर से देखो, बस ये चीज़ देख लो। और ये 4 चांद लगा रहा है, दोनों पास से स्काई ट्रेन जा रहे हैं जो कि एक अपने आप में ये खूबसूरत लग रहा है। मैं क्या ही बताऊँ, आप लोग कमेंट करके बताना अपने लाइफ में अभी तक का देखा हुआ सबसे खूबसूरत सा एयरपोर्ट। दिस इज़ वेरी ब्यूटीफुल, आई लव्ड इट। और वैसे तो यहाँ पे आने के लिए आपको इसे देखने के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है, बट ऊपर जो ग्लास बना हुआ है ना उसमें शायद टिकट वगैरह लगेंगे। बट हम लोग को बढ़िया लोकेशन मिल गया था और यहाँ से देख सकते हो काफ़ी अच्छे फोटोज रील्स हम लोगों ने बनाया। तो आप लोग इंस्टाग्राम में फॉलो कर लेना, यहीं कहीं साइड में आ रहा होगा। और अपने एक्सपीरियंस की मैं बात ही क्या करूँ यार। और ये इसके फॉर्मेशन में बात करूँ ना तो ग्लासेस और स्टील से बना हुआ पूरा जेवेल वाटरफॉल है जो कि काफ़ी अपने आप में ही खूबसूरत है। जितनी तारीफ करूँ उतना कम, मन ही नहीं कर रहा है यहाँ से जाने का। और लिटरली बताऊँ तो हम लोग का नींद पूरा नहीं हुआ, पूरे थके हुए हैं। बट ये व्यू को देख कर ना हमारा थकावट नींद सब भाग गया। सच बता रहे ये अलग ही एक्सपीरियंस। सो दैट्स इट फॉर टुडे गाइज। आई होप कि मेरा ये वीडियो आप लोगों को पसंद आएगा। पसंद आए तो डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल। सी यू इन द नेक्स्ट ब्लॉग एंड बाय द वे थैंक्स फॉर वॉचिंग।